वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। और आज हम बनाने जा रहे हैं एलईडी लैम्प विद द यूज़ ऑफ यूएसबी पोर्ट। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसकी सर्किट डायग्राम। ये रही हमारी सर्किट डायग्राम। यहाँ पे हमने ज़्यादा वोल्ट का एलईडी यूज़ किए हैं, इसलिए हमें यहाँ पे 12 वोल्ट का सप्लाई लेना पड़ा, वरना सीधा यूएसबी से भी चल सकता था, चार्जर से 5 वोल्ट से। फ्रेंड्स, ये है यूएसबी कॉर्ड, यूएसबी पोर्ट और स्विच लगा हुआ, और ये हमारे एलईडी। ये काफ़ी सिंपल सर्किट है, जैसे कि आप देख सकते हो सर्किट डायग्राम में। हमने यहाँ पे एलईडी सीरीज में लगाए हुए हैं। ये लैंप हमारे लिए बनाना काफ़ी आसान रहा। चलो फिर अब हम मॉडल देखते हैं। तो ये रहा हमारा एलईडी लैंप का मॉडल। जैसे कि आप देख सकते हो, ये रहा हमारा यूएसबी कॉर्ड, 12 वोल्ट का फीमेल कॉर्ड, और ये यूएसबी पोर्ट, ये टॉगल स्विच। फ्रेंड्स, अगर आप देख सकते होंगे तो आगे मैंने 2 एलईडी लगाए हुए हैं 12 वोल्ट पर सीरीज में। मैंने जिसकी कनेक्शन ऐसे की है। फ्रेंड्स, एक्चुअली मैंने यहाँ पे एक एलईडी फिट किया हुआ है मल्टी कलर वाला, करंट फ्लो हो रहा कि नहीं वो देखने के लिए।